और ये देखें जी है हमारी आलू की छोटी सी हार्वेस्ट। आलूओं का साइज़ थोड़ा छोटा है, लेकिन कोई बात नहीं, हमारी पहली बार थी। हम अगली बार मज़ीद कोशिश करेंगे और अच्छी से अच्छी हार्वेस्ट देने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये छोटी सी खुशी भी हमारे लिए बहुत अहम है। देखिए छोटे बड़े हर साइज़ के आलू इसमें मौजूद हैं। हैप्पी गार्डनिंग। मेरा बाग चैनल को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, और हमें टिप्स एंड ट्रिक्स जाननी है तो बताएं, और हमें बताना चाहते हैं तो ज़रूर बताएं। बहुत शुक्रिया।